किसान भाई ये है फॉर्मटेक 42 फॉर्मटेक चैंपियन सीरीज़ का है। वैल्यू एक्स के साथ में आता है। इसमें सेंटर गियर आपको सभी किसान भाइयों को प्रोवाइड होते हैं। सेंटर गियर के साथ में किसान भाइयों इसमें पावर स्टीयरिंग और मैनुअल स्टीयरिंग दोनों मिलती है। लेकिन पावर स्टीयरिंग यहाँ पे आपको ड्यूल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिलती है, यानी कि ड्यूल पंप के साथ मिलती है। डिस्क की अगर हम बात करें तो स्टाइलिश डिस्क मिल जाती है, जिसमें आपको सभी को 6-16 के बैक फ्रंट टायर मिल जाते हैं और 13 के बैक टायर मिल जाते हैं। दूसरी बात किसान भाइयों इसमें कमाल की बात यह है कि फॉर्मटेक 42 जो मॉडल का ट्रैक्टर आता है, इसमें आपको ड्यूल लिंकेज हाइड्रोलिक पॉइंट्स आपको मिलते हैं, ना कि 3 लिंकेज हाइड्रोलिक पॉइंट्स मिलते हैं। और दूसरी बात इसमें ऑक्सिलरी वॉल का ऑप्शन एक और एक्स्ट्रा मिलता है, लेकिन ऑक्सिलरी वॉल लगा हुआ नहीं मिलता है। इस ट्रैक्टर की पूरी रिव्यू की वीडियो देखने के लिए 3 सिलेंडर इंजन में 42 हॉर्स पावर में छोटे किसान भाइयों के लिए ट्रैक्टर कैसा है जानकारी देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि फॉर्मटेक 42 की पूरी रिव्यू की वीडियो आप हमारे चैनल पर देख पाएंगे।